बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तितली देखें जी, ये कुदरत के नज़ारे, कैसी प्यारी तितली है और कैसे रंग भरे हैं मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें। साथ में और भी बटरफ्लाई, उधर भी वाइट भी है और यहाँ पे भी ना काफ़ी सारी छोटी छोटी तितलियाँ, ये छोटी छोटी, ये देखें उड़ रही हैं, कितनी प्यारी लग रही हैं। इतनी खूबसूरत बटरफ्लाई है और ये फूल हैं, इतने ज़्यादा फूल हैं और माशाल्लाह से मतलब इनको देखें तो रूह को सुकून मिलता है। अच्छा, मैं अभी यहाँ पे ये सोच रहा था कि हमने जो तालीम है, उसको तालीम को ना समझ लिया है कि किताब तालीम है। यानी हमारी लाइल्मी की इंतहा ये है कि हमें लगता है बुक तालीम है, बस बुक नॉलेज है। तो क्या हम बुक में ये तितली को इस तरह उड़ते देख सकते हैं? क्या ये जो छोटे-छोटे फूल हैं, हमने मास्टर्स किया, इसको पढ़ा है हमने, क्या हम इसकी डेप्थ में जा सकते हैं? क्या हम फ़ील कर सकते हैं ये सारा कुछ? नेचर को पढ़ें, बाहर निकलें, किताब के अलावा भी नॉलेज है। आप जो साँस ले रहे हैं, आप देखें इसको बुक में क्या पढ़ेंगे आप? एक बड़ा प्यारा फूल था, हमने देखा, बस दैट्स इट। क्या ये फीलिंग आ जाएगी? ये फीलिंग आ सकती है? मुझे नहीं लगता कि इसका कोई नेमुल बदल है कि इस ताज़ा हवा में आया जाए, इन फूलों को देखा जाए, मैं कहता हूँ छुआ जाए। ये देखिए माशाल्लाह, ओहो! जो ये उँगलियों को अब ये जो फीलिंग है, क्या ये मुमकिन है किताब को, सिर्फ़ किताब से हम ये फीलिंग ले लें? हरगिज़ भी ये पॉसिबल नहीं है। इतने खूबसूरत फूल, ये अल्लाह तबारक व तआला की शान बेनियाज़ी बयान करते हुए, इनकी खूबसूरती को हम बुक में पढ़ सकते हैं, मैं भी पढ़ सकते हों, लेकिन फ़ील नहीं कर सकते हरगिज़ भी। ये रेड हैं, मुख्तलिफ़ कलर्स हैं, वो जामनी कलर है, वाइट है। ये देखें इधर भी ये मिक्स हैं, जामनी कलर है और कुछ गुलाबी है, रेड हैं। इतने ज़्यादा खूबसूरत कलर हैं और ये एक कुदरत का ऐलान है। अल्लाह तबारक व तआला उसी पौधे से, देखें ना, एक गाय है, वो हमें दूध भी दे रही है और वो फुजला भी ज़ाया कर रही है। तो एक ही दिखने में एक ही किस्म का पौधा है और मुख्तलिफ़ किस्म की खूबसूरती बयान कर रहा है। ये गेंदे के फूल हैं जी, ये देखें, इसकी भी किस्में हैं। अब ज़ाहिर इसको आप एक गेंदे का फूल कह सकते हैं, लेकिन इसकी ये देखें, ये और किस्म है, ये और किस्म है, ये और किस्म है। मतलब मुख्तलिफ, और भी ये जो छोटे हैं ये वाले, ये उससे भी कोई डिफरेंट है इसकी नेचुरल ब्यूटी। और ये तो पूरा पौधा ही एक फूलों से भरा हुआ है। ये अगर आप देख पा रहे हैं तो ये देखें फूल इसके, और ये शायद सूरजमुखी होगा। अब इधर सूरज साहब तो तशरीफ़ ले गए हैं, ये फिर छाँव में कैसे उगता होगा, ये तो क्वेश्चन है। इसको भी ढूंढेंगे कि ये कैसे है। और ये नई कोंपलें इसकी ऊपर, बड़ी ही खूबसूरत किस्म की, और ये वाइट फ्लावर्स कितने सारे।